पुलवामा के तराल में बीती रात संदिग्ध परिस्थितियों में आग लगने के कारण दारुल उलूम शाहिहमदान तबाह हो गया है। सूत्रों के मुताबिक ये आग दारुल उलूम की पहली मंजिल पर लगी, जो कि फैलती गई और इस आग में पूरी इमारत तबाह हो गई। आग किन कारणों से लगी है, इस बात का पता नहीं चल पाया है। JK Update is fastest growing media house in J&K with 1.5 crore monthly views. JK Update is a best platform for advertise your brands and services. If you want to advertise your products and services, please contact us on this number. Mr. Sushil Sharma 705-109-1804. JK Update. अपडेट रहें हमारे साथ।